हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज मैं लेके आया हूं आईफोन्स की दो डील। सबसे पहला आईफोन 13 रेड कलर का 256 GB का ये आईफोन है। और बैटरी हेल्थ की बात करूँ तो 84 बैटरी हेल्थ है। सब कुछ ओरिजिनल है, बिल बॉक्स सब कुछ आपको साथ मिलेगा। सिंगल स्क्रैच नहीं है आईफोन के ऊपर, हर चीज़ क्लियर है, अभी भी रिप्लेस नहीं हुआ। ना इसकी बैटरी कोई छेड़ा छेड़ी की हुई है, ना इसके अंदर कोई भी रिपेयर हुई है। और डिस्प्ले भी सब ओरिजिनल पार्ट है इसके अंदर। बिल बॉक्स के साथ ये आईफोन मिलेगा। कमेंट सेक्शन में बता देना, आपको इसका प्राइस बता दूंगा। बेस्ट प्राइस में आपको आईफोन ये मिल जाएगा। और सेकंड डील की बात करूँ, सेकंड डील है मेरे पास आईफोन 12 की 128 GB ब्लू कलर का आईफोन। इस आईफोन के अंदर सिर्फ इसकी बैटरी चेंज है, 91 बैटरी है इसकी। बैटरी जो हमने डलवाई हुई है, अदरवाइज बिल बॉक्स सारा कुछ है इस आईफोन का। और 91 इसकी बैटरी हेल्थ है। मैसेज बता देना, आपको आईफोन आपके घर में डिलीवर हो जाएगा। कीप वॉचिंग।